तेज गर्मी से संतरे के पौधे में आग लग जाती है। कबूतर अपने पंखों से पौधे को ढक लेता है और बहुत सारा पानी डालता है। पौधा धीरे धीरे बड़ा हो जाता है और वह ठीक हो जाता है और उसमें संतरे लगने लगते हैं। फिर कबूतर संतरे का जूस पीता है और अचानक ट्रेन आ जाती है। कबूतर ट्रेन को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन संतरे के पेड़ से टकरा जाती है और पेड़ टूटकर बिखर जाता है। लेकिन कुछ दिनों बाद इस टूटे हुए पेड़ से एक पौधा निकल आता है। कबूतर फिर भी रोने लगता है, क्योंकि अभी तक किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया था।